सब्सक्राइब कीजिए माई चैनल को, दबाइए इस बेल आइकन को, हर वीडियो की अपडेट मिले आपको सबसे पहले। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल में स्वागत है। मैं अखिलेश यादव। आज मैं रेडमी गो के रिव्यू के बारे में बताऊंगा। तो चीनी स्मार्टफोन कंपनी समियो ने भारत में अपना स्मार्टफोन रेडमी लॉन्च कर दिया है, जिसकी कीमत 4,999 रुपये रखी गई। इसकी बिक्री 22 मार्च से फ्लिपकार्ट पर चालू होगी। इस स्मार्टफोन में एंड्रॉयड ओरियो गो दिया गया है। चलिए चलते हैं इसके फीचर्स के बारे में। तो इस स्मार्टफोन में 3000 mAh की बैटरी दी गई है और यह एंड्रॉयड गो पर आधारित है। रैम की बात करें तो इसमें 1 GB का रैम दिया गया है और स्टोरेज की बात करें तो 8 GB स्टोरेज दिया गया है। कैमरे की बात करें तो इसमें पीछे की ओर 8 मेगापिक्सल का कैमरा दिया गया है। और अगर बात करें प्रोसेसर की है तो इसमें स्नैपड्रैगन 425 दिया गया है। और इसमें डिस्प्ले की बात करें तो 5 इंच की डिस्प्ले रखी गई है। और देखा जाए तो यह 4,999 में यह फ़ोन एक बजट फ़ोन के हिसाब से अच्छा है। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा? वीडियो फ़ोन अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें।